क्या आपने कभी किसी डॉग को डिप्रेशन में देखा है? भाई एक तो दिल्ली के अजीब से मौसम ने खून पी रखा है। ये लो, दो भाइयों को एक सिंगल फ्रेम में ही देख लो। तो फिर मत स्कूटी भगाता हुआ एक स्पेशल फ्रेंड को लेने आ गया हूँ कनाटले साजीव चौक। मीट गायत्री फ्रॉम मुंबई। एज यूजुअल मस्ती तो चालू होती ही रहती है हमारी। चिली पोटैटो और मोमोज पेलकर हम आ गए बंगाली मार्केट। सुना है यहाँ के स्वीट्स बड़े फेमस है, तो अलग अलग से बंगाली स्वीट्स भी ट्राई कर लिए हमने। उसके बाद ऑटो की सवारी करते करते आ गए NDLS रेलवे स्टेशन, जहाँ गायत्री को सी ऑफ करके अपना दिन समाप्त किया। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।